सूखी खांसी की समस्या दूर करने में किया जाता है। टक्सेक्स DMR सिरप में डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड IP 10 mg, क्लोफेरेनामाइन IP 2 mg यह कंटेन समाविष्ट है। इसमें मौजूद क्लोफेरेनामाइन यह बॉडी में मौजूद उन केमिकल मैसेंजर को रोकता है जो नाक बहने की, छींकने की, जलन, एलर्जी का कारण बनते हैं। इसमें मौजूद डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन यह एक एंटीटिसिव ड्रग के क्लास में आता है। यह सेंट्रल नर्वस सिस्टम के कफ के केंद्र पर काम करके कफ को दबाने में मदद करता है, जिससे खांसी में राहत मिलती है। सिरप का इस्तेमाल सूखी खांसी की समस्या दूर करने में, सर्दी जुकाम होने की समस्या दूर करने में, नाक बहने की समस्या दूर करने में, गले में खराश, खांसी से गले में सूखापन आने की समस्या या खराश आने की समस्या दूर करने के लिए डॉक्टर इस सिरप का इस्तेमाल करते। वयस्क व्यक्ति यानी एडल्ट ये सिरप 5 ml दिन में 2 से 3 बार अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार ले सकते।